Hello students, hope all of you are well. So today we will start with our next topic of the ordinary differential equation, that is the method of variation of parameters. This is one of the most important method for solving the particular integral of difficult type of functions. In D operator method, we have learned how to find out the particular integral for some special type of functions, say exponential function, sine x or cos x type of function, polynomial function and the combined form of these three functions. But there are so many functions left, like log of something, tan x, sec x or some other trigonometric functions. Those cannot be solved very easily with the help of the D operator method. That is, the shortcut techniques rule 1 to 5 are not applicable there. In the previous video lecture, I have told you about some another technique, that is the more general form to finding particular integral by a simple rule. That rule is applicable to find out for solving any type of differential equation having different type of form on the right hand side. But here we will learn another technique for finding special type of particular integral for any type of function. Any kind of function, if it is given on the right hand side, we can easily find out with the help of this method. So let us start with the method. Suppose a differential equation is given to us, which is a second order differential equation, constant coefficient, but the right hand side is obviously not equal to 0, that is x. Now we know how to find out the complementary function, and say the complementary function is our c1y1 plus c2y2, where y1 and y2 comes from the auxiliary equations. Then after, what we have to do, we have to find out a determinant which is known as a Wronskian. So what is a Wronskian? Wronskian is nothing but determinant of y1, y2, y1 dashed, y2 dashed. Whenever you find out the determinant y1, y2 dashed minus y2, y1 dashed, if Wronskian not equal to 0, then we say that y1 and y2, these two are linearly independent solution. That is, one solution does not affect the other. Whenever Wronskian not equal to 0, then we can apply the method of variation of parameter only when. So whenever Wronskian not equal to 0, the particular integral will be u into y1 plus v into y2. The y1 and y2 we have already find out from the complementary function. Simply y1 will be multiplied with u and y2 will be multiplied with v. So that will be our yp. Now u and v are two functions of x, which are some unknown function. Method of variation of parameter says how to find out u and v function. So what will be u? U will be equals to minus of integration y2 into x divided by Wronskian. y2 into x, that is the right hand side, divided by Wronskian dx, and v will be equals to integration y1x by Wronskian dx. So isko yaad kaise hum logo ko rakhna hai? अगर हमारा कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन c1y1 प्लस c2y2 है, तो y1 के साथ u को मल्टीप्लाई करेंगे और y2 के साथ v को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है ना? तो u का वैल्यू अब हम लोग फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो u y1 के साथ है, तो u के फॉर्मूला पे y1 नहीं रहेगा, वो y2 के साथ आएगा, और v y2 के साथ है, तो v के फॉर्मूला में y2 नहीं रहेगा, वहां पे y1 रहेगा। ऐसे करके हम लोग को याद रखना है, ठीक है? तो u विल बी इक्वल टू माइनस ऑफ इंटीग्रेशन y2 इनटू x, दैट इज द राइट हैंड फंक्शन, डिवाइडेड बाय Wronskian, दैट इज द डिटरमिनेंट वैल्यू, एंड v विल बी इक्वल टू y1 इनटू x बाय डिवाइडेड बाय Wronskian dx। ये जो मैंने यहां पे रूल लिखा है, इसका एक थ्योरम होता है, लेकिन वो थ्योरम हमारे सिलेबस पे नहीं है। अगर कोई भी उसको जानना चाहता है तो वो मुझे अलग से पूछ सकता है और कोई भी बुक फॉलो कर सकता है, ठीक है? लेकिन हम लोगों को एग्जाम पे ये जो तीनों मैंने बॉक्स करके रखा हुआ है, ये बॉक्स वैल्यू हम लोगों को याद करके रखना है और इसी से हम लोगों को प्रॉब्लम करना है, ठीक है? सो लेट अस स्टार्ट। जो भी प्रॉब्लम मैंने यहां पे किया हुआ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स है। सो लेट अस स्टार्ट विद वन प्रॉब्लम, d2y dx2 plus y equals to tan x sec cube x। सो ऑब्वियसली यू कैन सी ऑन द राइट हैंड साइड इट इज tan x into sec cube x, सो यू कैन नॉट अप्लाई एनी रूल, दैट शॉर्टकट मेथड फ्रॉम रूल नंबर 1 अप टू 5, बिकॉज दिस फंक्शन हैज नो पर्टिकुलर रूल इन जनरल। सो व्हाट वी हैव टू डू, अगर कोई भी राइट हैंड साइड पे डिफिकल्ट टाइप ऑफ फंक्शन रहेगा, तभी जाके हम लोग वेरिएशन ऑफ पैरामीटर यूज कर देंगे, ठीक है? ये बात हर वक्त याद रखना।
अगर एग्जाम में पूछा हुआ जाता है कि अप्लाई वेरिएशन ऑफ पैरामीटर, तो वो तो करना ही है वेरिएशन ऑफ पैरामीटर से। अगर नहीं पूछा जाता है कि अप्लाई वेरिएशन ऑफ पैरामीटर और राइट हैंड साइड पे कोई भी फंक्शन है, एनी टाइप ऑफ फंक्शन जिसका वैल्यू हम लोग को मालूम नहीं है कि वो रूल नंबर 1 से 5 के बीच में आता है कि नहीं आता है शॉर्टकट टेक्निक पे, तो हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्ट वहां पे वेरिएशन ऑफ पैरामीटर अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, उसका पहले सी एफ निकालते हैं। तो रिड्यूस्ड इक्वेशन विल बी d2ydx2 + y विल बी इक्वल टू 0। सो ऑक्सिलरी इक्वेशन विल बी m = m² + 1 = 0, दैट इज m = ±i। सो व्हाट इज आवर कॉम्प्लीमेंटरी फंक्शन, से लेट अस डिनोट कॉम्प्लीमेंटरी फंक्शन बाई वाई सी, वाई सफिक सी मींस कॉम्प्लीमेंटरी फंक्शन। ठीक है, दैट विल बी इक्वल टू c1 cos x + c2 sin x। सो यू कैन सी दैट हियर c1 × something + c2 × something इज प्रेजेंट, सो दिस इज आवर y1 एंड y2। सो y1 = cos x and y2 = sin x। ठीक है, तो रॉन्सकियन का फॉर्मूला क्या था, डिटर्मिनेंट ऑफ y1 y2 y1 - y2 - सिंपली वी विल पुट देयर डिटर्मिनेंट yw = cos x sin x - sin x cos x का डेरिवेटिव यहां पे -sin x होगा, sin x का डेरिवेटिव cos x होगा। अभी अगर हम लोग ये डिटर्मिनेंट को तोड़ देते हैं तो क्या मिलता है, cos²x + sin²x व्हिच इज इक्वल टू 1 ≠ 0। डिटर्मिनेंट नॉट इक्वल टू 0 है तो हम लोग क्या अप्लाई कर सकते हैं, मेथड ऑफ वेरिएशन ऑफ पैरामीटर्स को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, नाउ व्हाट विल बी आवर पार्टिकुलर इंटीग्रल, द पार्टिकुलर इंटीग्रल विल बी इन द फॉर्म ऑफ द कॉम्प्लीमेंटरी फंक्शन, बट इन टर्म्स ऑफ c1 c2 वी विल नॉट राइट दिस एंड सिंपली वी विल रिप्लेस c1 by u and c2 by v। तो यहाँ पे u है, y है हमारा cos x और v है हमारा sin x। तो pi क्या होगा, pi हम लोग यहाँ पे पकड़ रहे u इंटू cos x है प्लस v इंटू sin x है। तो u एक फंक्शन ऑफ x है, v भी एक फंक्शन ऑफ x है। तो u और v को कैसे निकालेंगे, u और v का फॉर्मूला तुम लोगों को यहाँ पे दिया हुआ है, कैसे निकालना है, u will be equals to integration minus of y2x divided by Wronskian. So y2 equals to what? y2 equals to our sin x. x equals to what? x equals to tan x into sec cube x. Wronskian equals to what? Wronskian equals to 1. Simply we have all the values already in the problem. So simply put the value and solve the integration. Integrations are very easy that appear in this type of problem. So you can very easily solve. Similarly we can find out the value of v. तो v का फॉर्मूला क्या था, इंटीग्रेशन y1x डिवाइडेड बाय Wronskian। तो y1 क्या है, यहां पे y1 है हमारा cos x, x क्या है tan x into sec cube x, Wronskian क्या है 1 है। सिंपली इसको पुट कर देंगे तो वैल्यू यहां पे आ जाएगा। बहुत ही आसान सा प्रॉब्लम है, कोई भी डी ऑपरेटर का प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी हम लोग यही मेथड से कर सकते हैं। अगर ये मेथड तुम लोग को अच्छा लगता है तो यही मेथड से करो, कोई दिक्कत नहीं है, हर वक्त हम लोग यही मेथड अप्लाई कर सकते हैं, आंसर एग्जैक्टली एक्यूरेट आएगा। ओके, कोई भी प्रॉब्लम का राइट हैंड साइड पे कुछ भी डिफरेंट टाइप ऑफ फंक्शंस होता है तो हम लोग मेथड ऑफ वेरिएशन ऑफ पैरामीटर्स को यूज कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा प्रॉब्लम भी समझा देता हूं, सेम टाइप ऑफ प्रॉब्लम है लेकिन बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, d2y + dx2 + a² y = sec ax। रिड्यूस्ड किया हमने यहाँ पे, राइट हैंड साइड पे 0 लेके होमोजीनियस इक्वेशन बनाया। Auxiliary equations will be m² + a² = 0 because we are putting the trial solution y = e^(mx). But no need to write down here. Whenever you are solving this, already you know how to find out the CF. So CF equals to c1 cos ax c2 sin ax. So what will be PI? Depending on the CF, we will write down u × cos ax + b × sin ax. Okay. Wronskian will be equals to what? y1 y2 y1 - y2 - So y1 equals to cos ax and y2 equals to sin ax. Simply put the values and take the derivatives. So after taking the determinant, it will be equals to a. It is given in the question that a is not equal to 0. So Wronskian not equal to 0. So we can simply apply the method of variation of parameter. So this will be u equal to minus integration y2x by Wronskian. So y2 ka matlab yahan pe kya hai? Sec ax hai. Capital X kya hai? Sec ax hai. W kya hai? A hai. So put kar diya yahan pe humne. यहाँ पे पुट करने के बाद इंटीग्रेशन ऐसा हो जाता है, और इंटीग्रेशन तो तुम लोग को आ जाएगा, बहुत ही आसान सा इंटीग्रेशन है। दूसरा भी को निकालो, y1 × x / Wronskian y1 = cos ax, X = sec ax, Wronskian = a, सिंपली पुट ऑल दोज वैल्यूज एंड सिंपली फाइंड द इंटीग्रेशन। सो दिस इज द प्रॉब्लम। नाउ इन एग्जाम्पल 3 आई वॉन्ट टू शो यू दैट हाउ डी ऑपरेटर एंड मेथड ऑफ वेरिएशन पैरामीटर गिव्स अस द सेम रिजल्ट। ये प्रॉब्लम भी आया है क्वेश्चन पे 2015 पे शायद, साइन 2x है, तो साइन 2x तो हमारा नॉन फंक्शन है,
तो अगर साइन टू एक्स है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, डी ऑपरेटर में सिंपली डी स्क्वायर को रिप्लेस करेंगे माइनस ए स्क्वायर से। हम लोग को यह मालूम है, डी ऑपरेटर का रूल नंबर टू है। बट वी वॉन्ट टू फाइंड आउट द सोल्यूशन बाई द वेरिएशन ऑफ पैरामीटर। सो वेरिएशन ऑफ पैरामीटर से हम लोगों ने यहां पे इसका सिमिलरली वैल्यू फाइंड आउट किया हुआ है, ठीक है ना। सिमिलरली वैल्यू फाइंड आउट किया हुआ है, यहां पे देखो u का वैल्यू है माइनस एक्स बाई फोर सेक फोर एक्स बाई साइन फोर एक्स बाई सिक्सटीन, वी इक्वल्स टू माइनस वन बाई फोर कॉस फोर एक्स बाई फोर। सो व्हेन एवर यू राइट डाउन yp, दैट इज u इंटू कॉस टू एक्स प्लस वी इंटू साइन टू एक्स। सो कॉस टू एक्स इंटू यू दिस वन प्लस साइन टू एक्स इंटू वी दिस वन। सो व्हेन एवर यू राइट डाउन दिस माइनस एक्स बाई फोर कॉस टू एक्स विल बी टेकन कॉमन, 1 by 16 you can take in common and that will be cos 2x sin 4x minus sin 2x cos 4x. So this is in the form of sin a cos b minus cos a sin b. So simply that will be sin of a minus b. So this will be equals to sin 2x. So what will be general solution? That is complementary function plus particular integral. C1 cos 2x plus C2 sin 2x complementary function plus particular integral minus x by 4 cos 2x plus 1 by 16 sin 2x. Now you can see from here sin 2x already present in the complementary function and the constant is c2. यहाँ पे दूसरा sin 2x 1 by 16 लेके आ रहा है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, दोनों को add कर सकते हैं। तो sin 2x को दोनों को add कर दो तो c2 और 1 by 16 दोनों को मिला के वो constant c2 आ जाता है, या फिर c3 तुम लोग लिख सकते हो। तो c1 cos 2x plus c2 sin 2x ये दोनों मिला के एक हो गया, और pi क्या बच रहा हमारा, pi हो गया मेरा माइनस एक्स बाई फोर कॉस टू एक्स। सो सिंपली इफ वी वॉन्ट टू गो थ्रू बाय द रूल नंबर टू, व्हाट विल हैपन, चेक, पी आई विल बी इक्वल टू वन बाई डी स्क्वायर प्लस फोर साइन टू एक्स। नाउ व्हेन एवर यू रिप्लेस डी स्क्वायर बाई माइनस ए स्क्वायर, माइनस फोर प्लस फोर विल बी जीरो, सो वन एक्स विल बी आउटसाइड, टेक द डेरिवेटिव ऑफ दिस वन, दैट इज टू डी इंटू साइन टू एक्स। सो एक्स बाई टू विल बी देयर एंड डेरिवेटिव इंटीग्रेशन ऑफ वन बाई डी मीन्स इंटीग्रेशन ऑफ साइन टू एक्स, that is minus cos 2x by 2, so it is equals to minus x by 4 cos 2x. So तुम लोग देख सकते हो ये दोनों जगह पे हम लोग क्या कर रहे हैं, सेम ही रूल अप्लाई कर रहे हैं लेकिन डिफरेंट वे पे। सो दोनों मेथड ही सेम रिजल्ट दे रहा है, ठीक है ना। बहुत सारा प्रॉब्लम मैंने यहाँ पे किया हुआ है, सभी प्रॉब्लम एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सभी प्रॉब्लम एग्जाम का ही क्वेश्चन है, ठीक है। मैंने जो जो एग्जाम में क्वेश्चन अभी तक आया है उसी को चूज करके सॉल्व किया है तुम लोगों के प्रॉब्लम के लिए। सो ट्राई टू सॉल्व ऑल दोस प्रॉब्लम एंड इफ यू फेस एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम यू कैन आस्क मी वेरी क्लियरली, ओके। सो दिस इज द एंड ऑफ आवर दिस टॉपिक, दैट इज द मेथड ऑफ वेरिएशन ऑफ पैरामीटर।